आज हम लोग नया कीबोर्ड जेब्रोनिक्स का इसका रिव्यू करेंगे। इसे अभी हमने ख़रीदा है, 350 का फ्लिपकार्ट पे मिला है। इसकी कीज बहुत स्मूथली चल रही हैं। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन खरीद सकते हैं, अमेजन और फ्लिपकार्ट दोनों पे अवेलेबल है। ऑफलाइन थोड़ा सस्ता पड़ेगा। जेब्रोनिक्स, दिस इज स्पेस बार। ऑल कीज आर वर्किंग वेरी स्मूथली। अभी जस्ट लिया है, इसे फ्लिपकार्ट पे है, ये अवेलेबल है। इसकी पैकेज है ये जेब K20। ये आपकी एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। यू कैन यूज दिस कीबोर्ड फॉर बैरिक एग्जामिनेशन। ये बहुत ही गुड क्वालिटी का है, काफ़ी स्मूथली चल रहा है और सस्ता भी है। थैंक यू।